अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। भारत और जनूबी अफ्रीका के दरमियान T20 वर्ल्ड कप का फाइनल बारिश से मुतासर होने का खदशा है। दोस्तों, मौसम का सूरत हाल बताने वाली मुख्तलिफ एप्लीकेशन हफ्ते और एतवार को बारबाडोस में बारिश की पेशगोई कर रखी है। दोस्तों, हफ्ते को मैच डे के मौके पर बारबाडोस में अला सुबह से शाम 6 बजे तक बारिश की पेशगोई की गई है। दोस्तों, फाइनल के लिए एतवार का रिजर्व डे भी रखा गया है। ताहम रिजर्व डे के रोज़ भी बारबाडोस में बारिश का इम्कान है, जबकि एतवार को 11 से 5 बजे के दरमियान भी बारिश मुतवक्के है। दोस्तों, वर्ल्ड कप की प्लेइंग कंडीशन के मुताबिक फाइनल मैच के दोनों दिनों के लिए 190 मिनट का इजाफी वक्त भी रखा गया है। दोस्तों, वाज़ेह है कि मैच का ऑफिशियल दौरानिया मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 10:30 बजे से दोपहर 1:40 तक है। इजाफी वक्त की सूरत में खेल 4:50 तक जारी रह सकता है। अगर फाइनल मुकम्मल ना हो सका तो भारत और जनूबी अफ्रीका मुश्तरका तौर पर T20 वर्ल्ड कप के चैंपियन करार पाएंगे। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।